ये क्या है? अरे बाप रे, दूर भागो। गेम ऑफ। ओए तुम मुझ जैसे हैंडसम की फोटो ले रही हो, लो अच्छे से लेना। शादी.com लिखा। जरूर पुष्पा यहीं छुपी होगी। सारी कॉलोनी की घास खा के कहाँ छुप गई मोटी? बहुत दिनों से गड्डी नहीं चलाई यार, तेरा बाप ड्रिप मारेगा। आजा चमेली पुष्पा जो भी है, इतने दिनों से अच्छी घास नहीं खाई। अरे तेरे बाप का टेबल समझ के रखा है क्या? लाई बड़ी बोली। अरे यार मुंह पे खाना गिर गया यार। क्या यार, सही ढंग से खाना भी नहीं देते तुम लोग।